कुछ मेरे राज तेरे राज आवारा से खो गए हम। क्यों? मैं एक साथ काम वो करवा छोटा सा हो रहा है ये ना, थोड़ा सा और बड़ा होना चाहिए था कपड़े का। मम्मा पतला तो हमारे शाहरुख के लिए दे दो थोड़ा सा रखना अलग उसके लिए। ये देखो, ये उसने चॉपर में किया था, लेकिन लंबे शेप का ज्यादा होना बहुत चाहिए। बहुत छोटा हो गया। ये बहुत ऊंचा है। ये बहुत अच्छा। ऊंचा है। ये अगर हमारे शाहरुख के लिए दे दोगी? हाँ, ले लीजिएगा। शाहरुख खान, सलमान खान, सबके लिए ले लीजिएगा। आमिर खान, सारे खान के लिए दे देंगे, ठीक है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। और कैसे हैं आप लोग? और सर्दी लग रही है कि नहीं लग रही है? यार अच्छी खासी सर्दी पड़ रही है यहाँ पे, लेकिन आज जो है ना, आज मुझे बाकी दिनों के मुकाबले में कम लग रही है। चलो, तो आज जो हमने एक संडे के दिन बोन फायर किया था, उसके मज़े लिए थे, वो थोड़ा सा मैंने शूट किया है, तो वो आपके साथ मैं आगे शेयर करूँगी। तो बने रहिए मेरे साथ। लाइट चली गई है इस वक्त पर। लाइट बन रहे हैं बिना लाइट के समोसे, एंड देन वो देखें गैस पे बन रहे हैं सारी चीजें। एंड देन बेचारी मम्मा को आज तो बहुत परेशान किया है हम लोगों ने। तो मेरे फरमाइश पे बने समोसे। हाँ, और मेरे अब्बा ने, मेरे पापा है ना, उन्होंने ना क्या बोला कि देखें ये लाइट रखी हुई है हमारी और अब आपको दिखा दूं, कुछ भी नहीं दिख रहा है, अंधेरा है पूरा। चलो, बस लाइट आ जाएगी फिर ओके। तो यहाँ पे ज़ाहिर है कि बहुत दिनों से फरमाइश हो रही थी, मुझे समोसे खाना है, मम्मा समोसे बनाई है संडे के दिन। तो मैं जाने वाली थी घर, लेकिन फिर फरमाइश हो के और सर्दी की वजह से मैं नहीं गई। तो फिर हस्बैंड की फरमाइश हो गई, हमें गाजर का हलवा खाना है। सबकी एक साथ मतलब डिमांड चल रही थी। तो फिर बस मैं समोसे बना रही हूँ, लाइट चली गई बीच में, बड़ा मतलब मसला खड़ा हो जाता है यार, बहुत परेशानी हो जाती है। अच्छा, जो ये गाजर के हलवे की रेसिपी है ना, वो मैं आपके साथ में आगे शेयर करूँगी, मतलब नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। वीडियो बहुत लंबा हो रहा था, इस वजह से मैंने उसको जो ना सेपरेट कर दिया। साथ ही यहाँ पे स्टफिंग मैंने बना ली है समोसों की रेसिपी ऑलरेडी चैनल पे है, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा। गाजर के हलवे की मैं डाल दूँगी, और उसके अलावा भी मैं शेयर कर चुकी हूँ, बट मैंने अभी जो है ना डिफरेंट तरीके से बनाया है, हलवा स्टाइल में। तो जो रेड कलर का हलवा दिखता है ना, मार्केट में आप जाते होंगे तो आपको बड़े बड़े कढ़ाओं में और सब में रखा हुआ दिखता है, रेड कलर से दिखता है, तो वो वाला मैंने बनाया है। बहुत मज़े का बना था। तो यहाँ पे जो है ना, हमारा हमने रख दिया है उस स्टीम होने के लिए गाजर को। यहाँ पे फ़िश है, फ़िश भी हमें फ्राई करनी थी, धो के वॉश करके अच्छे से नींबू नमक लगा के हमने रख दिया है इसको। और स्टफिंग हो गई है, अब सब कुछ हो गया, लाइट आ गई है, ये देखें आटा भी हमने लगा दिया है। तो बहुत मज़े का बना था सारा कुछ। मैं पहली अपडेट दे रही हूँ, इंस्टाग्राम वालों को तो पता है, वहाँ मैंने सारा कुछ शेयर किया हुआ है। हाय गाइस, बरसों बाद आई है हमारी अम्मा। लाखों बरसों बाद क्या हो रहा है? जोहान, जोहान दूर से बेटा, दूर से उधर बैठ जाऊं, धुआं तो नहीं लगेगा? बहुत तेज लग रहा है यार। आ रही हूँ। तो जैसे कि हुक्म हुआ था कि बाहर का भी दिखाया करें आप, तो मैंने कहा चलो यार दिखा देती हूँ। वैसे हमने चाह रही थी कि मुझे इसलिए अभी मतलब मैं अवॉइड कर रही थी, बिकॉज के बाहर का जो एरिया है ना, वो पेंट वगैरह जो है ना, बारिश की वजह से हो नहीं पाया है, वो किसी न किसी वजह से जो है ना चल रहा था। कोई खैर मसला नहीं है, क्या आपसे क्या छुपाना, आप भी तो फैमिली हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैसे तो मुझे। तो ये हमने बाहर जो है ना बोन फायर किया था, बच्चों की डिमांड पे, ये बच्चों की फरमाइश थी, हमारे जो हैं जितने भी किड्स देख रहे हैं उनकी फरमाइश पे था। और मुझे जो है ना, धुआं जो होता है ना, किसी भी तरह का धुआं हो, वो मुझे ना बर्दाश्त ही नहीं होता, पता नहीं क्यों। आप लोग बताइएगा आपको होता है कैसा? मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता, मुझे आंखों में बहुत ज़्यादा लगता है धुआं, ज़रा सा भी हो ना, गाड़ियों का धुआं होता है या चूल्हे का धुआं होता है, तो मेरी सांस रुकती है, आंखों में तो लगता है, और उसके अलावा मतलब सांस लेने में बड़ी तकलीफ़ होती है। मतलब तकलीफ़ क्या होती है, मतलब एकदम घुटता है ना, कैसे सफोकेशन जो होने लगता है, वो चीज़ होती है। तो लेकिन फिर मैंने कहा चलो यार, थोड़ा सा मैं भी जो है ना एक दो फ़ोटो वोटो ले लेती हूँ। चूल्हे के साथ बैठ के काफ़ी टाइम हो गया, पता नहीं लास्ट, हाँ हम लोग वहाँ गए थे फार्म हाउस, तब वहाँ पे रोटियाँ बनाई थी हम लोगों ने चूल्हे, बहुत मज़ा आया था। तो ये हस्बैंड जो है ना बोन फायर वगैरह करके, और बच्चे जो है ना हाथ वाथ सेक रहे थे, तेप रहे थे, क्या कहते हैं वो कर रहे थे। और साथ ही जो है ना छोले नहीं यार, होले जो थे वो, उसका प्रोग्राम था।
तो बहुत है ना, बहुत ज़्यादा मज़ा आया था, बहुत इन्जॉय किया था। और जो इंस्टाग्राम पे है ना, वहाँ तो अपडेट सबको मिल चुका है, लोइज़ा का वीडियो ऑलरेडी आ चुका है। और मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ क्योंकि यार सर्दी की वजह से पता मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा, घर के काम और इनके जो ना क्लासेस वगैरह कुछ ना कुछ रहता है इस वजह से। तो जो है ना बिल्कुल मतलब नहीं कर पा रही थी। और यहाँ देखिए मेरी आँखों में जो है ना धुआं लगना शुरू हो गया, और सब जो है ना सफोकेशन जो होता है, सांस लेने में एक अजीब सी जो घबराहट होती है वो शुरू हो गई। तो खैर मज़ा आता है। इसके अलावा भी आप लोग बताइएगा, आप लोग ने भी जो है ना ये इसको आग को क्या कहते हैं यार, आग कुछ कहते हैं यार, पता नहीं क्या कहते हैं, आप बताइएगा क्या होता है ये जो हम आग लगा आते आग नहीं लगाते, मतलब ये इस तरह से मतलब हाथ वाथ सेकने के लिए, तापने के लिए जो हम लगाते हैं सर्दियों में, उसे क्या कहते हैं। तो वो आप लोग कर रहे होंगे, कौन कौन करता है। वैसे हमने तो हीटर लगाया हुआ है, ये बाहर ही हमने किया था सारा बच्चों की फरमाइश पे। और हस्बैंड जो है ना, हस्बैंड को देखें आप कितना इंटरेस्ट आ रहा है, बच्चे भी बहुत खुश हैं। गजब बेइज्जती है। वो आलू के उसके लिए लाया हूँ मैं, दुकान की दुकान का। खाएंगे। सब लोग नहीं खाएंगे, तुम लोग सबके लिए ये हम तीन बच्चे हैं ना, हम तीन बच्चे खाएंगे। कि मतलब ऊपर देखो ऊपर से पर है? मसले हो रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे एक और कैमरा है। क्या चाहिए? क्या चाहिए? दे दो बेटा आलू के चिप्स को। एक आता छोटा सा ब्लॉक देखो हमें होले पड़ोगे नीचे कच्चे वाले। काम का काम ही हो जाएगा, ये बता दूँ। दुकान दूर हो। क्या हुआ? मेरा हलवा रखा है, मैं देख के आऊँ। हाँ जी। कौन का खा रहा? तू को नहीं लगाया? लगा ऊपर। चलो भाई, हम आ रहे हैं हमारा हलवा देख के। बाय बाय बाय। बाय जोहान। गाने लाऊं गाने? वैसे जो लोग मेरे साथ शुरू से हैं और मेरी फ्रेंड्स वगैरह जो हैं, उनको सबको ही पता है वैसे कि मैं संडे के दिन कुछ ना कुछ शुरू से ना बनाती हूँ। जब मैं घर में नहीं बनाती थी, जब बच्चे छोटे थे ना, तब मैं मार्केट से जो है ना, बाज़ार में हम रेस्टोरेंट में, होटल में या वहाँ से हम ले आते थे या हम खा लेते थे जाके। लेकिन जब से बच्चे बड़े हो गए हैं तो अब मैं बाहर का अवॉइड करती हूँ, उन्हें खिलाना घर में बनाना बेहतर समझती हूँ, क्योंकि वो जो होता है ना हाइजीनिक होता है। और इस वजह से मैंने घर में शुरू कर दिया, वरना पहले जो है ना मैं इतना ज़्यादा नहीं बनाया करती जब बच्चे छोटे थे। तो ये देखिए हमारा मज़ेदार सा हलवा रेडी है। कैसा लग रहा है आपको बताइएगा, और कौन कौन फ़ौरन जाके जो है ना इसकी रेसिपी देखने वाले हैं ये भी मुझे बताइएगा। और काफ़ी लोगों ने कहा कि भाई दिखने में तो बहुत मज़े का लग रहा है, ज़बरदस्त प्रेजेंटेशन की है आपने और बिल्कुल मार्केट जैसा दिख रहा है। तो जिन्होंने ये कमेंट्स किए थे ना, मुझे मैसेज किए इंस्टाग्राम पे, थैंक यू सो मच यार, लव यू ऑल। आइए आइए आइए, वेलकम मोहतरमा। क्लोज टू माय फादर। लीजिए जनाब। तो ये लीजिए समोसे, आप लोग भी इंजॉय कीजिए हमारे साथ में। और आई होप आप लोग बोर नहीं हो रहे होंगे, मज़ा आ रहा होगा आपको भी हमारे साथ में देख के। काफ़ी लोग जो है ना मुझे कमेंट्स कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे भी और यूट्यूब पे भी। अब वीडियो नहीं आया, हम इंतज़ार कर रहे थे, तो यार बहुत ज़्यादा सॉरी उन सब के लिए कि मेरा इंतज़ार कर रहे हैं।
और मैंने वीडियो नहीं किया। सीरियसली बना रखा रहता है, कई बार जो है ना बस थोड़ा सा एडिटिंग का मसला होता है, कभी नेटवर्क की प्रॉब्लम भी हो रही थी, तो उसकी वजह से भी जो है ना वीडियो लेट हो रहा था। तो मैं कोशिश करूँगी आगे जो है कंटिन्यू जो है ना टाइम पे आए। यार थोड़ा सा मेरा खुद ही जो है ना दिल बेकार सा हो गया है, क्यों हो गया है मैं बताऊँगी इंशाल्लाह से। कोशिश कर रही हूँ कि मैं लाइव आऊँ, बहुत टाइम से लाइव नहीं आए हैं, या एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, सिर्फ आपसे बात करूंगी उसमें। तो आप बताइएगा मुझे कमेंट्स करके। दूसरा हम थोड़ी खा पाएंगे यहाँ बैठ के, हम तो अंदर जाना है। रोहन ने खाया? इस पर रख लो, चेयर पर कर ले। रोहन आपने नहीं खाया? रोहन ने आधा खाया, आधा पानी खा लिया। राइस भी खानी है, दादू से पूछो खाना है। दादू हाँ ले लो, दादू का पानी देना मम्मा, दे दे एक। कटोली कहूँगा ये उसको रखो ना यार उधर। क्या कहेंगे? देना चाहिए ना, क्या दो जल्दी। ये आपकी कटोरी, माफ कर दीजिए, छुट्टी दे दीजिए। नहीं खा सकती मम्मा? नहीं, और चीज़ें हैं, वो नहीं खाना है। खाऊंगी ना। फिर रात में उनकी करूँगी। नहीं मम्मा, खाना तो बनेगा। मेरे को चटनी, चटनी दीजिए। ये रखिए। कुछ नहीं खाओगे, कुछ नहीं खाएंगे। ऐसे लग रहा है। हेलो, तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपने भी इंजॉय किया होगा, हमारे साथ में मज़ा आया होगा। और ये मैं फ़िश फ्राई कर रही हूँ। फ़िश फ्राई तो ज़्यादा किसी ने नहीं खाई, क्योंकि समोसों से ही और बाकी चीज़ों से जो होते हैं चटपटा जो भी चीज़ें थी, चिप्स विप्स और पता नहीं क्या क्या, तो उससे जो है ना बच्चों का पेट भर गया था। होले, हाँ होले और चिप्स और चावल की पपड़ी, तो उसी सबसे पेट भर गया। तो बच्चों ने ये तो नहीं खाया था। चलो खैर, नेक्स्ट डे मैंने सालन बना लिया था, जो होती ना फ़िश करी, तो वो सालन बनाने थे। चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और दुआ में याद रखिएगा, और अच्छा सा कमेंट्स कर दीजिएगा और खूब सारी दुआएं दे दीजिएगा। और सर्दी बहुत हो रही है यार, सब लोग ख्याल रखो अपना अपना, ठीक है, और दुआ में मुझे भी याद रखना। चलिए मिलते हैं इंशाल्लाह से नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, हैप्पी एंड स्टे पॉजिटिव।